इस भीगी और बुझल तारीकी में, जब पूरा शहर खामोशी की चादर ओढ़े नींद की, वादियों में गुम हो जाता है। तू मेरी रूह तेरी यादों के हलाओ के घर तन्हा और अदास बैठ जाती है। मैंने जब भी अपने कमरे का दीप बुझाकर खिड़की के शीशे से बाहर फीले उस बेइंतहा सुनाटे को तका है। तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे वक्त की रफ्तार ठहर गई हो और माजी के तमाम हुसैन पाकीज़ा और दिलकश मंजरे के करके मेरी बंद आँखों के सामने दोबारा जिंदा हो रहे हो। तुमसे जड़े वो बेपरवाह लम्हा, वो घंटों साथ बैठकर बना किसी वजह के मुस्कुराना, वो रात के आखिरी पहर तक एक दूसरे की आँखों में अपने खल के खूबसूरत ख्वाब बनना। अब बस मेरी उस बेरंग और अदास जिंदगी का इकलौता सहारा बन चुका है। मैंने अक्सर तन्हाई के इन तवील लम्हों में खुद से ये सवाल पूछा है कि इंसान का दिल भी कितना नादान होता है, जो इन हाथों की गरमाइश और छून को कभी नहीं भूल पाता, जो से एक दिन यूं अधूरा और तन्हा छोड़कर दूर चले जाते हैं। तुमने तो इतनी आसानी और बेदर्दी से अपना रास्ता मोड़ लिया, जैसे हम कभी एक दूसरे की कायनात ही नहीं थे। जैसे वो किए गए तमाम वादे और कसमें कागजी फूलों की तरह बेअसर थी, पर मेरा दिल आज भी हंसी अदास मोड़ पर ठहरा हुआ है, जहाँ तुमने आखिरी बार मेरा हाथ छोड़ा था और मुड़ कर देखा भी नहीं था। दुनिया वाले मुझसे रोज मिलते हैं, मेरे अदास चेहरे को देख कर मुझे मशहूरी देते हैं और कहते हैं कि अपने हाल को संवारने के लिए माजी के इन बोझल सायों को दिल से निकाल फेंको। पर मैं इन बेखबर दुनिया वालों को कैसे समझाऊं कि मेरा वजूद तो इन्हीं यादों के दम से सांस ले रहा है। और अगर मैंने तुझे अपने हाफिजे से मिटा दिया, तो मेरी अपनी हस्ती का कोई निशान बाकी नहीं रहेगा। मैंने तेरे दिए हुए हर दर्द को, हर खामोश आंसू को अपने दिल के नहा खाने में एक अनमोल मोती की तरह संभाल कर रखा है, क्योंकि यही वो वाहिद शय है जो मुझे तेरे करीब होने का सच्चा एहसास दिलाती है। बरसात के मौसम में जब बारिश की पहली बूंद मेरी खिड़की के शीशे पर कर कर बखरती है, तो मुझे वो तमाम पुराने भीगे सावन याद आ जाते हैं। जब हम बारिश की गिरती हुई बूंदों को अपने हाथ
खुश हवा करते थे। अब भी वही बूंदें गिरती है वही ठंडी हवाएं, फजा में गूंजती है और वही मिट्टी की सौंधी खुशबू फैलती है। पर मेरे हाथ अब पल खाली है, और मैं तेरा वो नरम लम्स, और दिल का सुकून नहीं है। मुझे अपने रब से या अपनी सिया तकदीर से कोई शिकवा या शिकायत नहीं है, क्योंकि सच्ची और पाकीज़ा चाहत कभी अपने महबूब से बदले हिसाब या शिकवे की तमन्ना नहीं करती। तुम चाहे दुनिया के किसी भी कोने में रहो, जिसकी कायनात को भी अपने हुजूर और नूर से माता कर रहे हो। मेरी बस अपने खालिक से यही दुआ है कि तुम्हारा हर नया दिन बाहर की नदी लेकर आए, और तुम्हारी खूबसूरत आँखों में कभी उदासी का कोई खतरा न ठहरे। मैं अपने तड़पते हुए जज्बे को इन नगमों, इन तहरीरों और इन लफ्जों के कालब में ढालता रहूंगा, ताकि ये दुनिया जान सके कि एक ऐसी चाहत भी थी जो विसाल से महरूम होकर भी अपनी आखिरी सांस तक सच्ची बागौर पे लूस रही। शहर के इन चमकती रौनक से भरी गलियों में जब मैं तन्हा कदम बढ़ाता हूँ, तो हवा का हर झोंका मुझे तेरी ही खुशबू का पैगाम देता है। और मैं बेख्तियार अपनी आंखें बंद करके इस नायाब लम्हे को अपने अंदर पुकारने की नाकाम कोशिश करता हूँ। जिंदगानी के इस दुश्वार पथरीले और परखार रास्ते पर अकेले कदम उठाना बरी तकदीर का हिस्सा बन चुका है, और मैंने इस तन्हाई को ही अपना रात की इस भीगी और बोझल तारीकी में जब पूरा शहर खामोशी की चादर ओढ़े नींद की वादियों में गुम हो जाता है तू मेरी रूह, तेरी यादों के अलाव के गर्द तन्हा, और अदास बैठ जाती है मैंने जब भी अपने कमरे का दीप बुझाकर खिड़की के शीशे से बाहर भी ले उस बेइंतहा सुनाटे को तका है। तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे वक्त की रफ्तार ठहर गई हो, और माजी के तमाम हसीन पाकीज़ा और दिलकश मंजरे एक करके मेरी बंद आँखों के सामने दोबारा जिंदा हो रहे हूँ। तुमसे जुड़े वो बेपरवाह लम्हात, वो घंटों साथ बैठ कर बिना किसी वजह के मुस्कुराना, वो रात के आखिरी पहर तक एक दूसरे की आंखों में अपने कल के खूबसूरत ख्वाब बनना। अब बस मेरी इस बेरंग और अदास जिंदगी का इकलौता सहारा बन चुका है।
मैंने अक्सर तन्हाई के इन तवील लम्हों में खुद से ये सवाल पूछा है कि इंसान का दिल भी कितना नादान होता है। जो इन हाथों की गरमाइश और छून को कभी नहीं भूल पाता, जो इसे एक दिन यूं अधूरा और तन्हा छोड़कर दूर चले जाते हैं। तुमने तो इतनी आसानी और बेदर्दी से अपना रास्ता मोड़ लिया, जैसे हम कभी एक दूसरे की कायनात ही नहीं थे। जैसे वो किए गए तमाम वादे और कसमें कागजी फूलों की तरह बेअसर थी, पर मेरा दिल आज भी उसी अदा मोड़ पर ठहरा हुआ है जहाँ तुमने आखिरी बार मेरा हाथ छोड़ा था और मुड़ कर देखा भी नहीं था। दुनिया वाले मुझसे रोज मिलते हैं, मेरे अदास चेहरे को देख कर मुझे मशवरे देते हैं और कहते हैं कि अपने हाल को संवारने के लिए माजी के इन बुझल सायों को दिल से निकाल फेंको। पर मैं इन बेखबर दुनिया वालों को कैसे समझाऊं कि मेरा वजूद तो इन्हीं यादों के दम से सांस ले रहा है। और अगर मैंने तुझे अपने हाफिजे से मिटा दिया तू मेरी अपनी हस्ती का कोई निशान बाकी नहीं रहेगा। मैंने तेरे दिए हुए हर दर्द को, हर खामोश आंसू को अपने दिल के नहा खाने ने एक अनमोल मोती की तरह संभाल कर रखा है, क्योंकि यही वो आखिर शे है जो मुझे तेरे करीब होने का सच्चा एहसास दिलाती है। बरसात के मौसम में जब बारिश की पहली बूंद मेरी खिड़की के शीशे पर गर कर बिखरती है, तू मुझे वो तमाम पुराने भीगे सावन याद आ जाते हैं। जब हम बारिश की इन गिरती हुई बूंदों को अपने हाथों में समेट कर बच्चों की तरह खुश हुआ करते थे। और भी वही बूंदें गिरती हैं, वही ठंडी हवाएं फजा में गूंजती हैं, और वही मिट्टी की सोहंदी खुशबू फैलती है। पर मेरे हाथ अब बाल कल खाली हैं और इनमें तेरा वो नरम लफ्ज़ और दिल का सुकून नहीं है। मुझे अपने रूप से या अपनी सिया तकदीर से कोई शिकवा या शिकायत नहीं है, क्योंकि सच्ची और पाकीज़ा चाहत कभी अपने महबूब से बदले हिसाब या शुक्र की तमन्ना नहीं करती। तुम चाहे दुनिया के किसी भी कोने में रहो, जिसकी कायनात को भी अपने हुजूर और नूर से मातर कर रहे हो। मेरी बस अपने खालिक से यही दुआ है कि तुम्हारा हर नया दिन बहार की नवीद लेकर आए और तुम्हारी खूबसूरत आंखों में कभी अदासी का कोई कतरा न ठहरे। मैं अपने इस तड़पते हुए जज्बे को इन नगमों इन तहरीरों और इन लफ्जों के गालब में ढालता रहूंगा, ताकि ये दुनिया जान सके कि एक ऐसी चाहत भी थी जो विसार से महरूम होकर भी अपनी आखिरी सांस तक सच्ची पाक और बेलौस रही। शहर की चमकती और रौनक से भरी गलियों में जब मैं तन्हा कदम बढ़ाता हूँ, तो हवा का हर झोंका मुझे तेरी ही खुशबू
इस भीगी और बुझल तारीकी में, जब पूरा शहर खामोशी की चादर ओढ़े नींद की, वादियों में गुम हो जाता है। तू मेरी रूह तेरी यादों के हलाओ के घर तन्हा और अदास बैठ जाती है। मैंने जब भी अपने कमरे का दीप बुझाकर खिड़की के शीशे से बाहर फीले उस बेइंतहा सुनाटे को तका है, तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे वक्त की रफ्तार ठहर गई हो और माजी के तमाम हुस्न पाकीज़ा और दिलकश मंजर एक करके मेरी बंद आँखों के सामने दोबारा जिंदा हो रहे हो। तुमसे जड़े वो बेपरवाह लम्हा, वो घंटों साथ बैठकर बना किसी वजह के मुस्कुराना, वो रात के आखिरी पहर तक एक दूसरे की आंखों में अपने खल के खूबसूरत ख्वाब बनना। अब बस मेरी उस बेरंग और अदास जिंदगी का इकलौता सहारा बन चुका है। मैंने अक्सर तन्हाई के इन तवील लम्हों में खुद से ये सवाल पूछा है कि इंसान का दिल भी कितना नादान होता है, जो इन हाथों की गरमाइश और छून को कभी नहीं भूल पाता, जो से एक दिन यूं अधूरा और तन्हा छोड़कर दूर चले जाते हैं। तुमने तो इतनी आसानी और बेदर्दी से अपना रास्ता मोड़ लिया, जैसे हम कभी एक दूसरे की कायनात ही नहीं थे, जैसे वो किए गए तमाम वादे और कसमें कागजी फूलों की तरह बेअसर थी, पर मेरा दिल आज भी हंसी अदास मोड़ पर ठहरा हुआ है, जहां तुमने आखिरी बार मेरा हाथ छोड़ा था और मुड़ कर देखा भी नहीं था। दुनिया वाले मुझसे रोज मिलते हैं, मेरे अदास चेहरे को देखकर मुझे मशहूरी देते हैं और कहते हैं कि अपने हाल को संवारने के लिए माजी के इन बोझल सायों को दिल से निकाल फेंको। पर मैं बेखबर दुनिया वालों को कैसे समझाऊं कि मेरा वजूद तो इन्हीं यादों के दम से सांस ले रहा है, और अगर मैंने तुझे अपने हाफिजे से मिटा दिया तो मेरी अपनी हस्ती का कोई निशान बाकी नहीं रहेगा। मैंने तेरे दिए हुए हर दर्द को, हर खामोश आंसू को अपने दिल के नहा खाने में एक अनमोल मोती की तरह संभाल कर रखा है, क्योंकि यही वो वाहिद शय है जो मुझे तेरे करीब होने का सच्चा एहसास दिलाती है। बरसात के मौसम में जब बारिश की पहली बूंद मेरी खिड़की के शीशे पर कर बखरती है, तो मुझे वो तमाम पुराने भीगे सावन याद आ जाते हैं, जब हम बारिश की गिरती हुई बूंदों को अपने हाथों
बच्चों की तरह खुश हवा करते थे। अब भी वही बूंदें गिरती हैं, वही ठंडी हवाएं फजा में गूंजती है, और वही मिट्टी की सौंधी खुशबू फैलती है। पर मेरे हाथ अब पल खाली है, और इनमें तेरा वो नरम लम्स और दिल का सुकून नहीं है। मुझे अपने रब से या अपनी से या तकदीर से कोई शिकवा या शिकायत नहीं है, क्योंकि सच्ची और पाकीज़ा चाहत कभी अपने महबूब से बदले हिसाब या शिकवे की तमन्ना नहीं करती। तुम चाहे दुनिया के किसी भी कोने में रहो, जिसकी कायनात को भी अपने हुजूर और नूर से माता कर रहे हो। मेरी बस अपने खालिक से यही दुआ है कि तुम्हारा हर नया दिन बाहर की नदी लेकर आए, और तुम्हारी खूबसूरत आँखों में कभी उदासी का कोई खतरा न ठहरे। मैं अपने तड़पते हुए जज्बे को इन नगमों, इन तहरीरों और इन लफ्जों के कालब में ढालता रहूंगा, ताकि ये दुनिया जान सके कि एक ऐसी चाहत भी थी जो विसाल से महरूम होकर भी अपनी आखिरी सांस तक सच्ची बागौर पे लूस रही। शहर के इन चमकती रौनक से भरी गलियों में जब मैं तन्हा कदम बढ़ाता हूँ, तो हवा का हर झोंका मुझे तेरी ही खुशबू का पैगाम देता है। और मैं बेअख्तियार अपनी आंखें बंद करके इस नायाब लम्हे को अपने अंदर पुकारने की नाकाम कोशिश करता हूँ। जिंदगानी के इस दुश्वार पथरीले और पर खार रास्ते पर अकेले कदम उठाना बरी तकदीर का हिस्सा बन चुका है, और मैंने इस तन्हाई को ही अपना रात की इस भीगी और बोझल तारीकी में जब पूरा शहर खामोशी की चादर ओढ़े नींद की वादियों में गुम हो जाता है तू, मेरी रूह तेरी यादों के अलाव के गर्द तन्हा, और अदास बैठ जाती है। मैंने जब भी अपने कमरे का दीप बुझाकर खिड़की के शीशे से बाहर भी ले उस बेइंतहा सुनाटे को तका है, तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे वक्त की रफ्तार ठहर गई हो, और माज़ी के तमाम हसीन पाकीज़ा और दिलकश मंजरे एक करके मेरी बंद आँखों के सामने दोबारा जिंदा हो रहे हूँ। तुमसे जुड़े वो बेपरवाह लम्हात, वो घंटों साथ बैठ कर बिना किसी वजह के मुस्कुराना, वो रात के आखिरी पहर तक एक दूसरे की आंखों में अपने कल के खूबसूरत ख्वाब बनना। अब बस मेरी इस बेरंग और अदास जिंदगी का इकलौता
सहारा बन चुका है। मैंने अक्सर तन्हाई के इन तवील लम्हों में खुद से ये सवाल पूछा है कि इंसान का दिल भी कितना नादान होता है। जो इन हाथों की गरमाइश और छून को कभी नहीं भूल पाता, जो इसे एक दिन यूं अधूरा और तन्हा छोड़कर दूर चले जाते हैं। तुमने तो इतनी आसानी और बेदर्दी से अपना रास्ता मोड़ लिया, जैसे हम कभी एक दूसरे की कायनात ही नहीं थे। जैसे वो किए गए तमाम वादे और कसमें कागजी फूलों की तरह बेअसर थी, पर मेरा दिल आज भी बस ये अदा मोड़ पर ठहरा हुआ है जहाँ तुमने आखिरी बार मेरा हाथ छोड़ा था और मुड़ कर देखा भी नहीं था। दुनिया वाले मुझसे रोज मिलते हैं, मेरे अदास चेहरे को देख कर मुझे मशवरे देते हैं और कहते हैं कि अपने हाल को संवारने के लिए माजी के इन बुझल सायों को दिल से निकाल फेंको। पर मैं इन बेखबर दुनिया वालों को कैसे समझाऊं कि मेरा वजूद तो इन्हीं यादों के दम से सांस ले रहा है। और अगर मैंने तुझे अपने हाफिजे से मिटा दिया तू मेरी अपनी हस्ती का कोई निशान बाकी नहीं रहेगा। मैंने तेरे दिए हुए हर दर्द को, हर खामोश आंसू को अपने दिल के नहा खाने ने एक अनमोल मोती की तरह संभाल कर रखा है, क्योंकि यही वो आखिर शे है जो मुझे तेरे करीब होने का सच्चा एहसास दिलाती है। बरसात के मौसम में जब बारिश की पहली बूंद मेरी खिड़की के शीशे पर गर कर बिखरती है, तू मुझे वो तमाम पुराने भीगे सावन याद आ जाते हैं। जब हम बारिश की इन गिरती हुई बूंदों को अपने हाथों में समेट कर बिच्छों की तरह खुश हवा करते थे। अब भी वही बूंदें गिरती हैं, वही ठंडी हवाएं फजा में गूंजती हैं और वही मिट्टी की सोहंदी खुशबू फैलती है। पर मेरे हाथ अब बाल कल खाली हैं और इनमें तेरा वो नरम लफ्ज़ और दिल का सुकून नहीं है। मुझे अपने रूप से या अपनी सिया तकदीर से कोई शिकवा या शिकायत नहीं है, क्योंकि सच्ची और पाकीज़ा चाहत कभी अपने महबूब से बदले हिसाब या शुक्र की तमन्ना नहीं करती। तुम चाहे दुनिया के किसी भी कोने में रहो, जिसकी कायनात को भी अपने हुजूर और नूर से मातर कर रहे हो। मेरी बस अपने खालिक से यही दुआ है कि तुम्हारा हर नया दिन बहार की नवीद लेकर आए और तुम्हारी खूबसूरत आंखों में कभी अदासी का कोई कतरा न ठहरे। मैं अपने इस तड़पते हुए जज्बे को इन नगमों इन तहरीरों और इन लफ्जों के गालब में ढालता रहूंगा, ताकि ये दुनिया जान सके कि एक ऐसी चाहत भी थी जो विसार से महरूम होकर भी अपनी आखिरी सांस तक सच्ची पाक और बेलौस रही।